रुको ज़रा, ये कोई आम फ्यूल टैंक नहीं है। 2024 मॉडल का वो वाला फ्यूल टैंक है जिसके लास्ट कोने में डेंट आया था, वो हमने इससे ख़त्म करा के इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग आपको दिखा रहे हैं। ये अभी इस पे फाइनल लेकर लग रहा है। अगर आपकी मोटरसाइकिल की फ्यूल टैंक ख़राब हो गई है, आपको ओरिजिनल स्टिकर में चाहिए जिस मॉडल की भी, तो हमारे पास अवेलेबल है स्वाबी टैंकी टापा एंड भट्टी पेंट।